And very warm welcome to one and all, and welcome back to our channel, that is A Square Classes. And very warm welcome once again. Today we are up to the very next session of your chapter ecosystem, or the second chapter of your ecology. Till yet we have seen what is ecosystem, what is type of ecosystem, that is natural, man-made. I have told you man-made ecosystem is also called as anthropogenic ecosystem. Then we have moved on towards the components of ecosystem. We have seen producers, consumers, decomposers. This were what? The basic components of ecosystem. Then, my friends, we have moved on towards the what are the factors which affect the ecosystem. And we have seen two basic factors, that is abiotic factors and biotic factors. Accepted? You will say yes ma'am, accepted. After doing those factors process, we have moved on to the very important topic, that was energy flow. What we have moved on in energy flow, I have taught you, have discussed you food chain. Aap log kahoge ha ma'am, accept kar chuke hain, aapne hame ye cheeze padha di hai. Accepted? Energy flow mein what amount of energy is flowed in a trophic level, और क्या होता है ये trophic level, ये हम लोग previous class में देख चुके हैं. Accepted? आप लोग कहोगे yes ma'am, accepted. Clear? आगे देखना, ठीक है. Energy flow में दो चीजें होती है, food chain and food web. And what is this food web? I'll tell you. Energy flow, what is ultimate source of energy? पता है आपको? Sun. Sun is basically the ultimate source of energy. Amount of radiation which was received is 400 to 700 nanometer. Beta ji, iske waqt jab maine aapko organism and population mein heat padhaya tha, ya fir maine aapko solar energy padhayi thi, tab maine aapko ek chota sa concept discuss kara hua tha, water ke form mein PAR. वो लाइट के टर्म में मैंने आपको ये चीज पढ़ाई थी. सॉइल में भी मैंने आपको ये चीज डिस्कस करवाया था. प्लीज जा करके ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन का वीडियो देखिए बच्चे. व्हाट इज पीएआर? पीएआर इज फोटोसिंथेटिक एक्टिवली इन व्हाट अमाउंट ऑफ वेवलेंथ प्लांट्स आर एबल टू परफॉर्म फोटोसिंथेसिस, उसी को हम लोग फोटोसिंथेसिस एक्टिव रेडिएशन कहते हैं. समझ में आया बेटा? आप लोग कहोगे यस मैम, समझ में आ गया, क्योंकि ये सब आप चीजें हमसे पहले भी डिस्कस कर चुके हो. एनर्जी डाटा लिखवा दूं या फिर रेफरेंस करवा दूं? चलो मैं आपको रेफरेंस करवाती हूँ. व्हाट इज द रेशियो ऑफ फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन? ध्यान से समझना बेटा, ठीक है. चलो टेल यू द रेशियो और द परसेंटेज डाटा ऑफ आवर पी ए आर. सो टोटल पी ए आर ऑफ इंसिडेंट रे इज ऑफ अमाउंट 1 to 5%. कितना होता है बेटा जी? ये होता है 1 to 5%. Among that 1 to 5%, इसका incident का 2 to 10% is used by plants for GPP. What is this GPP? Please do comment in your live sessions or your comment box. And I have taught you this gross primary productivity. जितना total amount of food जो plant बनाता है, उसी को हम लोग GPP या फिर ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी. आई हैव वेरी वेल एक्सप्लेन इन व्हाट इज प्रोडक्टिविटी, टाइप्स ऑफ प्रोडक्टिविटी. प्लीज गो रेफर दोस वीडियोस बेटा, ठीक है. चलो, अमोंग दिस 2 to 10% इज यूज्ड बाय व्हाट फॉर प्लांट, मतलब ये पूरा खाना बनाने के लिए सिर्फ 2 to 10% ऑफ एनर्जी यूज करता है. क्लियर? एग्जैक्टली समझ में आया? ठीक है. आउट ऑफ दैट 2 to 10%, जो 10% का 20% ले लो बेटा जी, ठीक है, अपॉन 100 कर दो, गया कितना बचा? 2%. सो आउट ऑफ दैट 20% ऑफ इट इज यूज्ड और कंज्यूम्ड फॉर रेस्पिरेशन. मैंने आपको बताया था वो एनर्जी जो यूज कर देता है, इसी रेस्पिरेशन को हम लोग आर से डिनोट कर रहे थे. आप लोग बोलोगे हाँ मैम, तभी तो हम क्या निकाल रहे थे? एनपीपी निकाल पा रहे थे बेटा जी. याद करो बच्चों, प्रोडक्टिविटी का क्लास कितना पढ़ा पढ़ा के समझाया था. क्यों? क्योंकि ये सारी चीजें इजी हो सके. क्लियर? जीपीपी पता चल गया. रेस्पिरेशन के लिए उसको 20% ऑफ एनर्जी लग गई. किसको? प्लांट्स को. आउट ऑफ व्हाट? आउट ऑफ दिस 2 to 10% ऑफ एनर्जी, ठीक है बेटा. सो दैट नेट कैप्चर और नेट बची हुई एनर्जी बिकम्स 0 to 4% ऑफ इंसिडेंट एनर्जी और 1
0.6 to 8% ऑफ PAR, ये जो एनर्जी है ना हमारी 1 to 5%, तो NPP जो बच जाती है वो कितनी बनती है 1.6 to 8% ऑफ PAR। समझ में आया बेटा, तीन कॉन्सेप्ट है GPP, NPP, R। मैंने आपको बताया था ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी टोटल प्रोडक्शन, R यूज अमाउंट ऑफ प्रोडक्टिविटी, NPP जिसमें जितना बचत होता है। आपके पापा 70,000 रुपए कमाते हैं, 40,000 रुपए खर्च हो गए, बेटा जी बचा कितना 30,000 रुपए, वही 30,000 तो हमारी क्या है NPP है। कुछ अलग सा कॉन्सेप्ट? बिल्कुल नहीं, ये जस्ट एनर्जी डाटा है जो मैंने आपको रेफरेंस के लिए लिखवा दिया है बेटा, ठीक है। चलो एक और चीज मैं आपको इंटरेस्टिंगली बताती हूँ। अब अगर आपसे कोई पूछे विच इज द मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम, स्टेबल इकोसिस्टम क्या बोलोगे बेटा आप लोग, किसको टिक मारोगे खटाक से बताओ? ओशन। क्यों? ओशन इज द वेरी स्टेबल इकोसिस्टम बिकॉज यू नो व्हाट किड्स, व्हाट हैपेंस इन फॉरेस्ट, यू हैव सेड मैम, यू हैव सेड मी हाईएस्ट प्रोडक्टिव और हाईएस्ट इकोसिस्टम इज व्हाट, इट इज फॉरेस्ट। अगर मैं आपको लिखूं हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी ऑफ एन इकोसिस्टम तो आप लोग क्या डालोगे वहां पर? दैट इज फॉरेस्ट। यहां तक है कोई डाउट? हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी ऑफ एन इकोसिस्टम क्या है? दैट इज फॉरेस्ट। क्लियर? बट व्हाई दिस ओशन, व्हाई ओशन इज अ स्टेबलिस्ट इकोसिस्टम? बिकॉज फॉरेस्ट में देयर सर्वाइव डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, डिफरेंट रेन फॉरेस्ट आर प्रेजेंट, बट व्हाट इज द प्रॉब्लम यू नो व्हाट? जंगल में आग लग जाती है, डिफरेंट एनिमल्स गेट डाई, छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स को सन रेज नहीं मिलता, तो इनके एक्सट्रैक्शन या फिर इनके खत्म होने के चांसेस बहुत ज्यादा है। समझ में आया? माउंटेन सेम चीज आपको पूछना चाहिए मैम, जो माउंटेनस जंगल होते हैं, जो पहाड़ों पे हेवी जंगल प्रेजेंट होते हैं उनमें क्या? बेटा जी उनमें भी तो वोल्केनोस के चांसेस है ना, सो दे कैन ऑल्सो डिसअपीयर सून, बट द ओशियानिक इकोसिस्टम रिमेन्स फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, वो ज्यादा दिन तक रहते हैं, इसीलिए उनको हम लोग स्टेबल इकोसिस्टम कहते हैं। क्यों? क्योंकि देर आर लेस चांसेस ऑफ एक्सट्रैक्शन, देर इज लेस चांसेस फॉर देम टू डिसअपीयर, सो सच टाइप ऑफ इकोसिस्टम इज कॉल्ड एज व्हाट? स्टेबल इकोसिस्टम, फॉर एग्जाम्पल इज ओशन। और मैंने आपको ये चीज स्टार्टिंग में भी लिखवा दी है, दैट इज शुगर केन। अगर आप लोग बात करोगे तो शुगर केन इज द मोस्ट एग्रो इकोसिस्टम प्रोडक्शन, एग्रो इकोसिस्टम, और इसी को लिख लो हाईएस्ट एग्रो इकोसिस्टम, हाईएस्ट एग्रो इकोसिस्टम। शुगर केन इज द हाईएस्ट एग्रो इकोसिस्टम का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है। समझ में आया बेटा जी? तो वो किसका होता है? दैट इज ऑफ शुगर केन। क्वेश्चन में पूछा, सुन लो समझ लो क्या क्वेश्चन कहता है, फिर जवाब देना, ठीक है। अगर मैं लिमिटेशन की बात करूं, ठीक है, ऐसा कोई फैक्टर जो कम होने पे जो इकोसिस्टम का लाइफ प्रोसेस डिस्टर्ब कर देता है, ठीक है, वो मिनरल या फिर वो ऑर्गेनिज्म होते हैं, तो मैं कहूंगी ऑब्वियसली बेटा वो होते हैं, और वो क्या है? आई विल टेल यू। सो नाइट्रोजन इज लिमिटिंग फैक्टर इन ओशन, एंड नाइट्रोजन इज लिमिटिंग फैक्टर इन ओशन, and phosphorus is limiting factor in lakes या फिर lake ecosystem। समझ में आया बेटा? याद रख लेना ये point, questions में आपको दिखेंगे ये सब। ये आप कुछ आज मैंने क्लास बिफोर फूड चेन तो मैं पढ़ा चुकी हूँ, फूड वेब शुरू करने से पहले मैं चाहती थी कि कुछ जो स्टार पॉइंट्स है ना बेटा जी, ये आपको मैं सब कुछ दूंगी पर वन लाइनर के फॉर्म में दूंगी, ठीक है। आई ऑलवेज आफ्टर माई क्लास, आफ्टर माई सेशन, आपको मिले होंगे वन लाइनर्स, और कुछ लोगों को मिल गए होंगे, कुछ लोगों को वेबसाइट्स पे मिल जाएंगे, कुछ लोगों को नहीं मिल रहा, कॉन्टैक्ट A² यू विल गेट थ्रू इट, और जो जिनको मिल चुके हैं वेल एंड गुड, ठीक है। तो ये सारी चीजें जब हम याद रखने वाली चीजें वन लाइनर में याद रखते हैं ना बेटा, तो कहीं ना कहीं हमें याद रह जाती है।
वन लाइनर है ना, कितना पीएआर कितना था 400 टू 700 नैनोमीटर, आउट ऑफ दैट दैट इज टोटल व्हाट 1.125% एनर्जी, जिसमें से 20% रेस्पिरेशन में खर्च हो जाती है एंड आउट ऑफ व्हिच 2 टू 10% इज फॉर जीपीपी एंड 1.6 to 8% इज योर आउट ऑफ नेट एनपीपी फॉर योर प्रोडक्टिविटी. सिमिलरली स्टेबल इकोसिस्टम ओशन होता है, हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी आप किसमें देखते हो तो दैट इज फॉरेस्ट. एग्रो इकोसिस्टम जो सबसे हाईएस्ट होता है वो शुगर केन का होता है, याद रखना है बेटा पॉइंट यहाँ पे लिखा है मैंने, ठीक है. हाईएस्ट एग्रो इकोसिस्टम शुगर केन का होता है. नाइट्रोजन इज द लिमिटिंग फैक्टर इन द ओशन एंड फॉस्फोरस इज द लिमिटिंग फैक्टर इन द लेक इकोसिस्टम. बेटा जी मैंने आपको प्रोडक्टिविटी लो हाई मॉडरेट क्या क्या कैसे होते हैं ये सारी चीजें पढ़ा चुकी हूं मैं, प्लीज जा करके देखिए वो वैल्यूज याद रखिए. 2222 सारी चीजें जो मैंने लिखवाई है ना वो क्वेश्चंस में पूछे गए, ठीक है. समझ में आया, आज के वन लाइनर के लिए बहुत हुआ. लेट्स मूव ऑन टू द टॉपिक एंड सॉल्व अ वेरी इंपॉर्टेंट लॉ, और एक इंपॉर्टेंट रिक्वायर्ड लॉ पढ़ते हैं हम लोग. किसके लिए? We study it for what? For energy flow, या फिर food chain के लिए हम लोग एक important law देखते हैं. So लिखिए Lindemann's law. Understand the concept of Lindemann's law, or it is also called as 10% law. What is this Lindemann's law? It is according to him only 10% of energy available at one trophic level passes to the next trophic level. सिर्फ अगर सिर्फ और सिर्फ 10% ऑफ एनर्जी इज ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन ट्रॉफिक लेवल टू द नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, दैट लॉ इज फॉलोड बाय व्हाट, दैट लॉ इज फॉलोड बाय लिंडमैन्स लॉ. एग्जांपल से समझा दू, समझना बेटा, ठीक है. बॉटम, सबसे बॉटम में हमारे प्रोड्यूसर्स थे, हमारे कंज्यूमर्स थे, वो भी कैसे थे, प्राइमरी कंज्यूमर्स consumers and then top consumers accepted. Top वो जिनको कोई नहीं खाता वो खुद पे खुद मर जाते हैं. Basically आपको confusion होगी tertiary और top में, बेटा वो depend करता है कि food chain कैसा है. कभी कभी lion acts as a tertiary consumer, some moment पे उसको कोई नहीं खाता, तो अगर question में पूछा है वो top consumer है तो आप top consumer tick mark करोगे. समझ में आया? या तो आपको top consumer पूछेगा क्योंकि वो सबसे top पे है ना, इसीलिए उसको उसको कोई नहीं खाता और वो सबसे टॉप पे, इसलिए उसको हम लोग टॉप कंज्यूमर्स कहते हैं. समझ में आया बेटा? चलो, सो प्राइमरी जो प्रोड्यूसर्स थे बेटा जी, प्राइमरी कंज्यूमर्स, सेकेंडरी कंज्यूमर्स, टर्शियरी कंज्यूमर्स, टॉप कंज्यूमर्स. क्या कहता है लिंडमैन्स लॉ? प्रोड्यूसर्स आर व्हाट? अल्टीमेट प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी फ्रॉम सन, वो सनलाइट लेकर के एनर्जी बनाते हैं, ठीक है बेटा. समझना, अगर यहाँ पर 10,000 या फिर 1 लाख अमाउंट ऑफ किलो जूल एनर्जी प्रोड्यूस होता है, ठीक है, अगर प्रोड्यूसर्स पे 1 लाख किलो जूल अमाउंट ऑफ एनर्जी प्रोड्यूस होता है तो इसका 10% ट्रांसफर होगा. तो देखना बेटा, हाउ डू यू कैलकुलेट 10% ऑफ इट? यू राइट इट एज 1, 2, 3, 4, 5, 1 लाख इंटू 10% बोला है ना बेटा, तो 10% अपॉन 100, 10,000 बचा, तो कंज्यूमर्स पे जो एनर्जी हो जाएगी वो कितनी होगी? 10,000 किलो जूल. समझ में आया बेटा? क्लियर है? आप लोग कहोगे हाँ. फिर बात करते हैं सेकेंडरी कंज्यूमर्स की. वापस से जब सेकेंड प्राइमरी कंज्यूमर से जब सेकेंडरी कंज्यूमर में एनर्जी पास होगी, बेटा जी मैं आपको ये फूड चेन में पढ़ा चुकी हूँ कि हाउ डू एनर्जी ट्रांसफर. ये प्लांट्स हैं, प्लांट्स को कौन खाता है? हर्बीवोर्स, जैसे कि रैबिट, स्क्विरल्स, कैटरपिलर्स. इन्हीं हर्बीवोर्स को कौन खाता है? लाइक माउस, और यू कैन ऑल्सो टेक इट एज स्नेक्स. दीज आर व्हाट? 10,000 एनर्जी पास हुई. सिमिलरली फ्रॉम प्राइमरी कंज्यूमर्स टू सेकेंडरी कंज्यूमर्स अगर एनर्जी पास होनी है तो वो क्या हो जाएगा? 10,000 × 10% 1,000 अमाउंट ऑफ एनर्जी पास होगी. सिमिलरली अब आप इसका भी 10% निकाल के जल्दी जल्दी कमेंट करिए कितना होगा. मैं डायरेक्टली लिख देती हूँ बेटा जी, 100 किलो जूल्स और यहाँ पर 10 किलो जूल्स. देखो बेटा, हाउ डू एनर्जी फ्लो फ्रॉम 1 लाख किलो जूल्स टू 10 लाख किलो जूल्स? दैट्स व्हाट द लिंडमैन सेज. अकॉर्डिंग टू हिम ओनली 10% ऑफ एनर्जी अवेलेबल एट वन ट्रॉफिक लेवल
passes to next trophic level. 1 lakh kilojoules अगर energy है तो उसका 10% transfer होगा. समझ में आया? कोई doubt? Clear? This is what the law actually said. What do we imply from this law? इससे हमें क्या समझ में आता है बेटा? समझना. This implies for supporting a higher trophic level organism, a large amount of biomass is required at producer level. अगर क्या कहता है बेटा? अगर टॉप लेवल तक अगर प्रोड्यूसर्स में बहुत ज्यादा एनर्जी है, 1 लाख किलो जूल तक एनर्जी है, तब तो वो 10 किलो जूल एनर्जी बचनी चाहिए लायन के लिए. समझ में आया बेटा जी? अगर प्रोड्यूसर्स ही नहीं है तो क्या लायन जिंदा हो पाएगा? क्योंकि अगर लायन के प्लांट्स ही नहीं है, प्लांट्स को खाने वाला कौन? प्लांट्स को खाने वाले ऑर्गेनिजम्स लाइक रैबिट्स नहीं है, रैबिट्स को कौन खाएगा? वॉल्चर्स या फिर आप वोल्स ले लो, वो खाने वाले नहीं है. वोल्फ को कौन खाएगा? टाइगर, लायंस और ये सब क्या है? टॉप कंज्यूमर्स हैं. तो इनके लिए एनर्जी अवेलेबल होनी चाहिए. आप लोग कहोगे यस. अगर प्रोड्यूसर्स पे ही एनर्जी नहीं है तो क्या प्राइमरी कंज्यूमर जिंदा रहेंगे? बिल्कुल नहीं. फिर सेकेंडरी कंज्यूमर्स? ऑब्वियसली नॉट. टर्शियरी कंज्यूमर्स? नो. एंड टॉप का तो सवाल ही नहीं उठता. दैट्स व्हाट द लिंडमैन सेज. टू सर्वाइव और टू इंप्लाई टर्शियरी कंज्यूमर्स या फिर ऑर्गेनिजम्स एट हायर ट्रॉफिक लेवल, हायर ट्रॉफिक लेवल प्रोड्यूसर्स यानी छोटे लेवल की जो एनर्जी होती है वो लार्ज अमाउंट में प्रोड्यूस होनी चाहिए. दिस इज व्हाट इट इज सेड बाय लिंडमैन. एक और चीज इससे इंप्लाइड होती है बेटा, लॉ में लिखना. दिस मींस दैट शॉर्टर द फूड चेन, ग्रेटर विल बी द बायोमास दैट कैन बी सपोर्टेड विद अ बेसिक सोर्स ऑफ पोटेंशियल फूड एनर्जी. अगर सपोज यहां पे हम लोग टॉप लेवल तक गए ही नहीं, प्रोड्यूसर्स, प्राइमरी, सेकेंडरी कंज्यूमर्स है, यही तीन लेवल ऑफ फूड चेन है, तो क्या मोर अमाउंट ऑफ एनर्जी बची? ना, मोर अमाउंट ऑफ एनर्जी बची सेकेंडरी कंज्यूमर्स के बाद. फॉर एग्जाम्पल, प्रोड्यूसर्स यानी प्लांट, प्लांट इज ईटन बाय हूम? प्लांट इज ईटन बाय स्क्विरल, स्क्विरल अगेन रैबिट, दीज ऑल आर ईटन बाय हूम? दीज ऑल आर डायरेक्टली, अगर इनको ईट या डायरेक्टली दे आर ईटन बाय वोल्फ, तो बेटा जी मोर अमाउंट ऑफ एनर्जी सेकेंडरी कंज्यूमर में बचाना. ध्यान से समझना बेटा, ठीक है? मोर अमाउंट ऑफ एनर्जी बचाना गिवन एट बेसिक सोर्स ऑफ पोटेंशियल फूड एनर्जी. तो वही कहता है कि अगर लेस छोटा फूड चेन है तो मोर अमाउंट ऑफ एनर्जी विल बी स्टोर्ड और रिटेन. दैट्स ऑल अबाउट अवर लिंडमैन. Let's move on towards the very important and very awaited topic of our ecosystem, that is food web. समझ में आया बेटा लिंडमैन? Notes लिख लेना, ये important, three important points हैं. अगर ये लिख लिया तो questions solve हो जाएंगे. लिंडमैन से basically energy flow diagram से questions आते हैं. So give the heading now as food web. चलो, food chain तो हो गया था, अब food web देखने वाले. Energy flow completed, we will move on towards the energy pyramid. And beta, तब तक मैं आपको एक सवाल दे देती हूँ. What was the name of the scientist जिन्होंने ये नाम energy flow या फिर energy pyramid किसने दिया था? And who, what, why, what is the another name for energy pyramid? Please do comment. Please live chat वाले live chat में message कर दो, ठीक है? चलो, मिटा दू? Okay. Can you see this beautiful diagram present on the board? क्या आपको दिख रहा है? उससे पहले ये डायग्राम डिस्कशन से पहले मैं आपको एक फूड चेन का थ्रोबैक दिखाती हूँ बेटा. ग्रास फूड चेन क्या था? यूनिडायरेक्शनल. एनर्जी फ्लो कभी भी बेटा यूनिडायरेक्शनल होता है, ये मैंने आपको बताया था यूजिंग थर्मोडायनेमिक्स का फर्स्ट लॉ. ग्रास वॉज ईटन बाई गोट, गोट को सीधा मैन ने खा लिया. मैन उसका कोई एक्सीडेंट हो गया या फिर नेचुरल डेथ हो गई, वैसे डेथ होता है, ठीक है? मैन को कोई खाता है कि आप लोग बोलोगे नहीं मैम दैट इज, तो वो क्या हो गया? टॉप कंज्यूमर्स हो गए, ठीक है? दैट इज व्हाट फूड चेन था. व्हाट अगर गोट ने खाया ही नहीं ग्रास को, तो गोट बचेगा क्या? क्या गोट बचेगा? जब गोट को एनर्जी ही नहीं बचेगी तो फिर गोट तो मर जाएगा. तो क्या मैन ग्रास खाते हैं? नहीं खाते ना, तो उनको कुछ ना कुछ अदर चीजों पे डिपेंडेंसी होनी चाहिए ना. सेम चीज आप लोग एनिमल्स के केस में देख लो. स्पैरो ग्रास खाता है, ठीक है? ग्रासेस खाते हैं, सीड्स खाते हैं, ठीक है? और वही स्पैरो को फाल्कन खा जाता है. बट व्हाट इफ इन दैट एरिया, इन दैट लोकेशन ग्रास है ही नहीं, तो स्पैरो खाएगा क्या? स्पैरो ऑल्सो ईट अर्थवर्म्स एंड फ्यू माइनर माइक्रो ऑर्गेनिज्म.
ऑर्गेनिजम्स, क्यों? क्योंकि इट हैज टू सस्टेन। बेटा जी वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन वाला केस है, कुछ एनिमल्स प्योरली वेज, कुछ ह्यूमंस प्योरली वेज होते हैं, कुछ एनिमल्स प्योरली नॉन वेजिटेरियन होते हैं, समवन लाइक मी, ठीक है। तो इस पैरो की एक्सटिंक्ट है, तभी तो फैल्कन एक्सटिंक्ट है ना। अगर गोट नहीं होता तो क्या मैन एग्जिस्ट करते? नहीं। आप लोग बोलोगे मैम वेज खाते ना, बट बेटा जी कुछ ना कुछ वेज के लिए भी तो एक्सटिंक्शन होना चाहिए ना, इनके बीच का कुछ ना कुछ तो चेन होना चाहिए, मैंने आपको फूड चेन में काफी अच्छे से पढ़ा है। सो देयर शुड बी फ्यू इंटरकनेक्शन ऑल्सो बिटवीन द ऑर्गेनिज्म, एंड व्हेन द ऑर्गेनिज्म फॉलो दोस इंटरकनेक्शन, उसी को हम लोग फूड वेब कहते हैं। लिखना फूड वेब में इट इज इंटरकनेक्शन और इंटरलिंकिंग, इंटरकनेक्शन और इंटरलिंकिंग ऑफ द फूड चेन। इट इज मतलब क्या बेटा जी? फूड वेब। है कोई दिक्कत, कोई डाउट? समझना, ग्रास, ग्रास इज बेसिकली ईटन बाय व्हाट? ग्रास हॉपर। लुक बेटा लुक, ग्रास हॉपर इज ईटन बाय व्हाट? लिजार्ड। अगेन लिजार्ड इज ईटन बाय व्हाट? हॉक। कोई डाउट है यहां तक? फिर बोलोगे मैम इसमें क्या हो गया, ये तो फूड चेन में भी हो रहा था। नहीं बेटा जी, व्हाट इफ देयर डोंट कम्स ग्रास ऑफर, लिजर्ड ने कुछ और खा लिया। मैं आपको बताती हूँ, ये यही रहने तो, ये देखो रैबिट के फॉर्म में देखो, रैबिट को ग्रास ने खाया, ठीक है, बट कभी कभी हॉक डायरेक्टली रैबिट को खा लेता है। हो गया ना इंटरकनेक्शन, पहले वो यूनिटली खत्म हो रहे थे चीजें, बट अब जरूरी नहीं है सीधा रैबिट ने ग्रास खाया, अगेन रैबिट इज ईटन बाय हॉक, सिंपल फूड चेन हो गया। बट देन अगेन आई विल एक्सप्लेन यू बेटा जी, ग्रास, ग्रास इज ईटन बाय माउस, दिस माउस इज ईटन बाय स्नेक्स, अगेन दिस स्नेक्स, स्नेक को किसने खा लिया? हॉक ने। बट यू नो इन इमरजेंसी इफ देयर इज नो स्नेक्स, ये सीधा सीधा माउस को भी खा लेता है। तो फिर क्या इसकी बेसिकली क्या हुई, ये इसकी डिपेंडेंसी स्नेक्स के ऊपर डिक्रीज कर रहा है, कर रहा है ना बेटा डिक्रीज। क्यों? क्योंकि अगर स्नेक्स नहीं रहे तो इसका फूड, इसकी एनर्जी कौन मेंटेन करेगा? फिर ये माउस को खा करके अपनी एनर्जी मेंटेन करेगा। सच अ ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट ऑफ फूड वेब। अगर ग्रास हॉपर्स नहीं है, लिजर्ड्स नहीं है, तो ये जो हॉक है वो सीधा ग्रास हॉपर्स को खा लेगा। क्यों? इट सम हाउ इट शुड मेंटेन इट्स एनर्जी बैलेंस, इट्स लेवल ऑफ एनर्जी, उसी प्रोसेस को खाने के लिए एक दूसरे ऑर्गेनिज्म के लेवल को स्किप करके ये लोग क्या करते हैं, खाते हैं। दैट प्रोसेस इंटरकनेक्शन बिटवीन फूड चेन, जैसे कि आपको खानी है एनिमल्स के केस में, सारे एनिमल्स वेज होते हैं? नहीं। सारे ह्यूमंस वेज होते हैं? नहीं। कुछ नॉन वेजिटेरियन भी होते हैं, मैंने आपको बताया है वेज और के ओमनीवोर्स, हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स। एनिमल्स अगर सारा इंडिया के जो ह्यूमन बींग है, या फिर सारे इंडियंस हैं, या फिर सारे ह्यूमन ऑल ओवर द वर्ल्ड, अगर सिर्फ वेज खाएं, हाउ कुड बी देयर विल बी दैट मच अमाउंट ऑफ प्रोडक्टिविटी? क्या उतना खाना या उतना अमाउंट ऑफ फूड बचेगा जो ऑल ओवर द वर्ल्ड लोग खा सके? सो टू मेंटेन द फूड बैलेंस देयर शुड बी, तो कुछ लोग वेज खाते हैं, कुछ लोग कभी नॉन वेज खाते हैं, कुछ लोग डिफरेंट टाइप्स ऑफ फूड खाते हैं। व्हाई? सो देयर शुड बी मेंटेनेंस ऑफ एनर्जी बैलेंस एंड दे शुड गेट प्रॉपर अमाउंट ऑफ फूड। सो व्हाट, सो व्हाई, व्हाई दे शुड गेट दोस प्रॉपर अमाउंट ऑफ फूड? बिकॉज दे विल हैव टू मेंटेन द एनर्जी बैलेंस, एंड व्हाई एनर्जी बैलेंस इज नेसेसरी? फॉर देयर सर्वाइवल, फॉर देयर लाइफ प्रोसेस, फॉर देयर मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, for all the life activities. So that is the important part. How food chain, what is basically food web? एक की चीज है जो दो, अगर lizard नहीं मिली तो rabbit, rabbit नहीं मिला तो grasshopper, grasshopper, lizard नहीं मिला तो सीधा mouse, mouse भी नहीं मिला तो snake को ही खा लेंगे मैं। समझ में आया? This is what, एक नहीं मिला, एक के बीच का ये इधर उधर का खाना ना, इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? ब्यूटीफुल फूड वेब। कुछ डेफिनेशंस लिखिए एंड राइट डाउन फ्यू इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अबाउट फूड वेब जो आपको सेंटेंस में, क्वेश्चंस में दिखेंगे, एंड देन वी विल मूव ऑन विद अ वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक जिससे 101% क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बेटा, एनर्जी पिरामिड। ठीक है बेटा, चलो। So, what is definition-wise food web says? First of all, it is network of food chain which becomes interconnected.
मैंने आपको बताया था इंटरलिंकिंग, इंटरकनेक्शन ऑफ फूड चेन. एक फूड चेन यूनिफॉर्म वे में होता है, उसी को दूसरा ऑर्गेनिज्म लिंक हो जाता है, उसी को तीसरा ऑर्गेनिज्म खा लेता है, इंटरकनेक्शन बन जाता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, वी कॉल देम एज फूड वेम. फॉर्म अ नंबर ऑफ फीडिंग कनेक्शंस अमंग डिफरेंट ऑर्गेनिज्म ऑफ अ बायोटिक कम्युनिटी. एक ही फीडिंग कॉन्स्टिट्यूएंट्स को डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म्स खाते हैं, उसी को हम लोग व्हेन इंटरकनेक्शन या फिर इंटरलिंकिंग वे में रिप्रेजेंट करते हैं. एंड इट मेक्स अ नेटवर्क ऑफ व्हाट इज इट फॉर्म्स, इट फॉर्म्स अ इंटरलॉकिंग पैटर्न और नेटवर्क पैटर्न, और बेटा जी लिख लेना नेट पैटर्न, नेट पैटर्न, उसी को हम लोग फूड वेब कहते हैं. एंड इट ऑकर्स अल्टरनेटिव विच ऑल टुगेदर कॉन्स्टिट्यूट्स अवर फूड चेन. फॉर एग्जाम्पल से समझना बेटा मैं क्या कहना चाहती हूँ. आई हैव एक्सप्लेन्ड यू ब्यूटिफुली बिफोर विद एग्जाम्पल डेफिनेशन वाइज व्हाट इज फूड वेब. नाउ अंडरस्टैंड व्हाट इज फूड वेब बाय एग्जाम्पल. So, अगर एग्जाम्पल ले लो बेटा जी जीएफसी ग्रासलैंड का, ठीक है. दीज आर व्हाट, ग्रासेस. ग्रासेस आर जनरली ईटन बाय रैबिट्स, रैबिट्स आर ईटन बाय रकून्स, स्नेक्स एक्सेट्रा. इतना पता है आपको? हाँ मैम पता है. बट व्हाट दिस ग्रासेस आर आल्सो ईटन बाय माउस ना, खाते हैं ना. तभी तो आप लोग देखोगे क्रॉप्स में माउस, जब चूहे घुस जाते हैं तो फार्मर्स लोग काफी परेशान हो जाते हैं. अरे बेटा जी ग्रासेस मतलब जरूरी नहीं कि घास, इट कैन आल्सो बी क्रॉप्स, इट कैन आल्सो बी वीट, इट कैन आल्सो बी राइस, इट कैन आल्सो बी जवार, बार्ली, बाजरा, एनी क्रॉप बेटा जी. क्रॉप्स लिख लो बेटा जिनको ग्रासेस में डाउट है. बेसिकली क्या प्रोड्यूसर्स की बात हो रही है, एंड दे आर व्हाट, हर्बीवोर्स. एक्सेप्टेड? आप लोग कहोगे यस मैम, एक्सेप्टेड, ठीक है, समझना. नाउ दिस ग्रासेस कैन ऑल्सो बी ईटन बाय माउस, माउस इज ईटन बाय स्नेक्स, बट व्हाट इफ स्नेक्स इज एब्सेंट, तो क्या हॉक, और स्नेक्स को कौन खाता था? हॉक, पता है ना, मैंने आपको पढ़ाया ये फूड चेन में. बट इफ स्नेक इज एब्सेंट तो फिर हॉक किसको खाएगा? तो हॉक डायरेक्टली माउस को खा लेता है. समझ में आया बेटा, इंटरकनेक्शन हो गया. सिमिलरली व्हाट इंटरकनेक्शन, क्यों? क्योंकि एनर्जी बैलेंस बची रहे. अगर स्नेक नहीं है, अगर रैबिट नहीं है, ठीक है, और माउस भी नहीं है, तो यहां पर एक्सट्रीमली ग्रासेस होंगे, एक्सट्रीम क्रॉप्स, एवरीथिंग ओवर क्राउडिंग इज डेंजरस फॉर बैलेंस ऑफ द नेचर और फॉर द एनवायरमेंट ऑफ द नेचर, एंड विच इज नॉट गुड बेटा, बिकॉज वी ऑलवेज वॉन्ट इकोसिस्टम और थिंग्स टू बी मेंटेन इन इक्विलिब्रियम. तो एक स्पीसीज के मैंने आपको बताया था कैलोट्रोपिस का एग्जाम्पल, याद आ रहा है? What did I told you? I told you, right? Because of its existence, it destroyed 10 other species. I have told you. Go refer previous classes, beta. ठीक है? तो चलो, फिर माउस, स्नेक्स, अगर स्नेक्स absent है, तो हॉक माउस को खा लेगा. Similarly, अगर snakes and raccoons, तो rabbit, वो snakes and raccoons, what they eat? They eat rabbit, yes. But what if rabbit is absent? Whom they will eat? They can eat mouse. समझ में आया बेटा? ऐसे है इंटरकनेक्शन, ऐसे है इंटरकनेक्शन. हॉक डायरेक्टली रैबिट को खा लेगा अगर ये चीजें एब्सेंट है. हो गया ना ये फूड वेब. तो टू मेंटेन एनर्जी बैलेंस, टू मेंटेन एनर्जी बैलेंस इन इक्विलिब्रियम, या फिर इक्विलिब्रियम एनर्जी बैलेंस लिख लो, एंड टू मेंटेन स्टेबिलिटी, फूड वेब इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और सबसे रियलिस्टिक क्या होगा? आप लोग कहोगे फूड चेन. मैं कहूंगी नहीं मैम, आप सिर्फ वेज खाते हो. यू गो टू सम प्लेसेस वेयर वेज इज लिटरल रेस्ट्रिक्टेड. यू गो टू चाइना, ट्रेंड में है बेटा जी कोरोना वायरस, ठीक है. चलो, यू गो टू चाइना, मोस्टली पीपल आर डिपेंडेंट ऑन वॉट? मोस्टली दे आर डिपेंडेंट ऑन क्रॉलर्स, दे आर डिपेंडेंट ऑन अदर ऑर्गेनिज्म, स्नेक्स, रैट्स और माइक्रोब्स. क्यों? क्योंकि उनकी प्रोडक्टिविटी इतनी नहीं है कि दे आर ऑलरेडी डिपेंडेंट ऑन वेज, तो वो खाते हैं. सो आपका सर्वाइवल हो पाएगा क्या? यू हैव टू स्टे 6 years. मैं ये नहीं कहती कि यू गो देर एंड यू ईट स्नेक्स, इट्स नथिंग लाइक दैट, बट यू गो देर एंड यू हैव सम अमाउंट ऑफ नॉन वेज. After it, after all, eating non-veg will give you survival over there, na? So why do we eat food? For some amount of energy, for some amount of survival.
सो वॉट द फूड वेब इज वे मोर रियलिस्टिक. जरूरी नहीं हम सिर्फ एक ही खाएं. वे यू शुड एंजॉय एवरी पैटर्न ऑफ फूड टू मेंटेन योर एनर्जी बैलेंस, टू मेंटेन योर सस्टेनेबिलिटी, ताकि वही प्रोडक्शन लेवल विल बी यूजफुल फॉर अवर फ्यूचर जनरेशन. दैट्स ऑल अबाउट द ब्यूटिफुल कॉन्सेप्ट ऑफ अवर फूड वेब. डायग्राम से देख लिया, डेफिनेशन देख लिया. बेसिकली डेफिनेशन में बेटा आपको जो वर्ड याद करना है ना, इंटरकनेक्शन याद करना है. क्यों? क्योंकि फूड चेन बहुत ज्यादा सिंपल होता है, और वहीं पे फूड वेब, जब फूड चेन को इंटरकनेक्ट करोगे तो वो फूड वेब बन जाता है अमोंग द बायोटिक कम्युनिटी. ठीक है, हेडिंग डालिए बेटा जी, फ्रेश में न्यूली हेडिंग. हेडिंग डालने से पहले एक और बात बता दूं, अगर रैबिट नहीं रहा तो फिर स्नेक्स मर जाएंगे भूखे. और अगर रैबिट क्यों नहीं रहेगा, अगर उसको घास नहीं मिला तो एक्सेसिव माउस, अगर बहुत ज्यादा माउस हो गए, उन्होंने घास खा लिया, तो प्रोडक्शन रैबिट को मेंटेनेंस के लिए, स्नेक्स को मेंटेनेंस के लिए रैबिट की जरूरत है. रैबिट को मेंटेन खुद को करने के लिए किसकी, ग्रासेस की जरूरत है. और अगर सारे ग्रासेस माउस ने खा लिए तो क्या रैबिट जिंदा रह पाएगा? नहीं ना. सो दिस इज व्हाट, मेंटेनेंस ऑफ व्हाट, मेंटेनेंस ऑफ प्रोड्यूसर्स, मेंटेनेंस ऑफ प्राइमरी कंज्यूमर्स, सेकेंडरी कंज्यूमर्स, टर्शियरी कंज्यूमर्स ना, इसी को क्या कहते हैं, फूड वेब इज वे मोर रियलिस्टिक देन फूड चेन. नाउ कम्स आवर कंक्लूजन एंड गिव द हेडिंग टू योर एनर्जी पिरामिड. सो नया फ्रेश में हेडिंग डालिए बेटा जी, एनर्जी पिरामिड. बेटा क्या होता है इकोलॉजिकल पिरामिड? It is ecological pyramid is a or it is a graphical representation or between an individual or between an individual likhna beta between an individual in a different trophic level between an individual in a different trophic level in a different trophic level in a different trophic level. It is a graphical representation of interrelationship or between an individual in a different trophic level. Producers, graphical representation of an individual interrelationship, do individual ke beech ka interrelationship kaisa hai, how it is and what kind of interrelationship do they show. Beta ji ye word yaad rakhna, between an individual, first of all it is between an individual, how do they show, what kind of biomass, what number they are present per unit area, what amount of space do they acquire, what amount of food they do eat. These are what, connections between which connect the individual. Food web mein yahi to dikhaya. How do snakes and hawk are connected? How do rabbit and hawk are connected? कुछ ना कुछ food chain का बेटा connection तो था ना. So when they are connected and what function or what performance they show based on their interrelationship, when we represent them in a graphical way or a mathematical representation, we call them as ecological pyramid. Or this ecological pyramid is also called as, पता आप लोग पता करके रखना, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज दिस इकोलॉजिकल पिरामिड एज, क्या कहते हैं बेटा जी इसको, एल्टोनियन पिरामिड. व्हाई इट इज कॉल्ड एज एल्टोनियन पिरामिड्स? एनी गेसेस, एनी डाउट्स, एनी कनेक्शंस? बिकॉज इट वॉज गिवन बाय चार्ल्स एल्टोन. बिकॉज गिवन बाय चार्ल्स, अब याद आ गया क्यों कहते हैं इसको एल्टोनियन पिरामिड, बिकॉज इट वॉज गिवन बाई चार्ल्स एल्टोन. समझ में आया बेटा? क्लियर है कोई दिक्कत, है कोई डाउट, प्लीज पूछना. ठीक है, क्या फूड चेन फूड वेब में डिफरेंट कनेक्शंस कनेक्टिविटी पढ़ा था? क्यों? क्योंकि वो कैसे कनेक्शन दिखाते हैं बिटवीन द ऑर्गेनिज्म, बिटवीन द फूड वेब, बिटवीन द स्पेस. उसी को जब हम ग्राफिकल वे में पढ़ते हैं, वी कॉल देम एज इकोलॉजिकल पिरामिड. एंड दिस इकोलॉजिकल पिरामिड इज basically of three types, which involves logical pyramid of number, या फिर आप लोग ऐसे भी लिख सकते हो pyramid of biomass, pyramid of number, pyramid of biomass. And तीसरा चीज अगर आप लोग लिखना चाहो, you can also write it as pyramid of space. Pyramid of mass and pyramid of space. These are the three required or three important ecological pyramid which we are going to study and see
बेटा जी इससे क्वेश्चन आए हैं, कैसे टाइप ऑफ क्वेश्चंस आते हैं, बेसिकली आपसे पूछ लेगा किस टाइप का पिरामिड कैसा बिहेवियर, कैसा रिप्रेजेंट दिखाता है, इधर इट इज स्ट्रेट, इधर इट इज अपराइट, इधर इट इज डाउनवर्ड, डाउन राइट कैसा होता है, एनर्जी फ्लो कैसा है, नंबर कैसा है, लेट सी वन बाय वन। सो पहला हेडिंग डालिए पिरामिड ऑफ नंबर, चले चलो इट शोज द नंबर ऑफ, इट शोज द नंबर ऑफ इंडिविजुअल ऑर्गेनिजम्स, इट शोज द नंबर ऑफ इंडिविजुअल ऑर्गेनिजम्स पर यूनिट एरिया, पर यूनिट एरिया इन एन ट्रॉफिक लेवल, इन एन ट्रॉफिक लेवल, इट इज कॉल्ड एज व्हाट, इट इज कॉल्ड एज पिरामिड ऑफ नंबर। व्हाट इट शोज, इट शोज नंबर ऑफ इंडिविजुअल ऑफ और ऑर्गेनिजम्स पर यूनिट एरिया इन एन ट्रॉफिक लेवल। एक यूनिट एरिया में कितने नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करते हैं उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को हम लोग कहते हैं पिरामिड ऑफ नंबर व्हेन दे आर रिप्रेजेंट इन अ ग्राफिकल वे एंड इट इज ऑलवेज अपराइट। बेटा ये स्टार पॉइंट है, क्वेश्चंस में आपको दिखेगा, इट इज ऑलवेज अपराइट फॉर, इट इज ऑलवेज अपराइट फॉर ग्रास लैंड इकोसिस्टम, ग्रासलैंड इकोसिस्टम और पॉन्ड इकोसिस्टम, ग्रासलैंड इकोसिस्टम और पॉन्ड इकोसिस्टम, ये उसके लिए क्या है, इट इज अपराइट, इट इज ऑलवेज अपराइट फॉर ग्रासलैंड इकोसिस्टम एंड इट इज ऑलवेज अपराइट फॉर पॉन्ड इकोसिस्टम। हाउ, व्हाट डू यू मीन बाय अपराइट एंड डाउनराइट, ये देखना बेटा, व्हेन पिरामिड रिप्रेजेंटेशन इज इन दिस वे इट इज कॉल्ड एज अपराइट। हम ले रहे हैं वो ऐसा रिप्रेजेंट हुआ, एनर्जी बॉटम टू टॉप तक जा रही है एंड बॉटम इज मोर, ठीक है, विद कंपेयर टू अपेक्स, उसी को हम लोग अपराइट कहते हैं। क्या ये सब लिखवाने की जरूरत है, आई एक्सपेक्ट कि ये सारी चीजें अंडरस्टूडेबल है, ठीक है। ये पिरामिड है, अगर ये अपेक्स इसका नैरोवर है एट द टॉप एंड बेस इसका ब्रॉडर है, सच टाइप ऑफ पिरामिड। अगर ये स्टैंडिंग पिरामिड है तो इसी को हम लोग अपराइट कहते हैं। बट इफ बेस इज एट द टॉप, बेस टॉप इसका कैसा है, फ्लैट है या फिर बेस, ये देखो बेटा अपेक्स लोकेटेड एट द टॉप और जो बेस है विच इज लोकेटेड एट द बॉटम, उसी टाइप ऑफ पिरामिड को हम लोग अपराइट पिरामिड कहते हैं। व्हेन द बेस इज लोकेटेड एट द टॉप, बेस इज लोकेटेड हाउ, वेयर, टॉप, एंड अपेक्स इज लोकेटेड वेयर, अपेक्स इज लोकेटेड बेटा जी एट द बेस, सच टाइप ऑफ पिरामिड इज कॉल्ड एज डाउनराइट और डाउनवर्ड पिरामिड, अपवर्ड भी बोलते हैं बेटा जी इसको, ठीक है, लिख लो। अब समझ में आया, फिर आप कहोगे मैम फिर ये डाउनवर्ड ही क्यों होंगे, आपने कहा कि इट इज ऑलवेज अपराइट फॉर ग्रासलैंड पॉन्ड इकोसिस्टम, मैम प्लीज एक्सप्लेन, बेटा जी देखना, ठीक है, ग्रासलैंड में एग्जाम्पल समझ लो, ठीक है, प्रोड्यूसर्स प्राइमरी कंज्यूमर्स सेकेंडरी टर्शियरी टॉप भी निकाल सकते हो चाहिए तो, सबसे ज्यादा ग्रास होंगे, सबसे ज्यादा एनर्जी ग्रास में प्रोड्यूस होगी, आप लोग कहोगे यस मैम, उसके ऊपर मैं आपको स्पैरो दे दूं, स्पैरो ग्रासेस या सीड्स खाते हैं, आप लोग कहोगे यस मैम, स्पैरो इज अगेन ईटन बाय, या फिर अगर आप माउस ले लो इसकी जी, सिंपल है आपको लिखना, माउस इज अगेन ईटन बाय बेटा जी स्नेक ले लो, आप वुल्फ ले लो, हो गया ना, अगेन स्नेक इज अगेन ईटन बाय दिस ऑल, हॉक ले लो, या फिर आप इसकी जगह अगर वुल्फ ले रहे हो तो इसकी जगह लायन ले लो, टॉप कंज्यूमर्स इन्हीं में से कहेंगे जिसको कोई खा नहीं सकता। तो ये क्या है, सबसे ज्यादा एनर्जी किधर प्रोड्यूस हो रही है, एट द बेस, बिकॉज दीज आर व्हाट प्रोड्यूसर्स, प्रोड्यूसर्स में सबसे ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है, यही तो सन की एनर्जी लेकर के क्या करते हैं, खुद का खाना खुद बनाते हैं, फिर इनको माउस खा जाते हैं यानी हर्बीवोर्स, फिर हर्बीवोर्स आर ईटन बाय हुम, कार्निवोर्स, दे आर आल्सो कॉल्ड एज प्राइमरी कार्निवोर्स एंड दिस प्राइमरी कार्निवोर्स आर ईटन बाय द ऑर्गेनिज्म दैट आर कॉल्ड एज सेकेंडरी कार्निवोर्स। बेटा जी फर्स्ट क्लास याद करो, सेकेंड क्लास याद करो, क्लासिफिकेशन याद करो। तो क्या ये पिरामिड अपराइट है, आप कहोगे हाँ, तो ये हमेशा अपराइट होता है,
जहां पे प्रोडक्शन ज्यादा होता है एट द बेस एंड प्रोडक्शन इज लो एट द टॉप. तो लायन कम अमाउंट ऑफ प्रोड्यूस करता है ना, लायन को क्या होता है, वो मर जाता है, उसको फिर डिग्रेड हो जाता है ऑर्गेनिज्म, उसी को हम लोग कहते हैं ना क्या कि यस मैम यस ऐसा तो है ये ग्रासलैंड इकोसिस्टम ब्यूटीफुल अपराइट. बट यही केस में यही पिरामिड ऑफ नंबर मैं आपको नंबर के हिसाब से समझाती हूँ बेटा, समझना ठीक है. ठीक है ध्यान से, ये क्या था पिरामिड ऑफ अपराइट ऐसा हो सकता है. अब हम किसकी बात कर रहे हैं, पिरामिड ऑफ नंबर की. तो नंबर के हिसाब से देख लें कैसे हो सकता है ये ऑर्गेनिज्म, देखना आपको बताया ये पिरामिड कैसा होता है अपराइट. ग्रासलैंड पिरामिड आप लोग देख चुके हैं कैसे, प्रोड्यूसर्स प्राइमरी कंज्यूमर सेकेंडरी टर्शरी. अब आपको ये तो समझ में आ गया कि ये इसको खाता है ये इसको खाता है, बट आपको एक चीज नजर आ रही है क्या इनके नंबर्स भी कम है. ऑब्वियसली बेटा लुक एट हियर, लुक हियर व्हाट इट सेज, प्रोड्यूसर्स के नंबर व्हेन देयर वाज अप्रोक्स बेटा जी 6 मिलियन प्लांट्स या फिर 5 लाख एट 42,000 या फिर 6 मिलियन प्लांट्स अप्रोक्स थे, तो हाउ मच दे वेंट टू प्राइमरी कंज्यूमर. अगर यहाँ पे ग्रासेस थे तो फिर उसके रिस्पेक्ट में स्क्विरल या फिर माउस कितने प्रेजेंट थे, दे वर 7,08,000. अगेन उसके रिस्पेक्ट में सेकेंडरी कंज्यूमर्स या फिर स्नेक या फिर वोल्फ कितने थे, अगेन इट केम टू 3,54,000. और फिर अगर उनके नंबर की बात करो तो फिर लायंस या फिर हॉक्स या फिर वल्चर्स कितने बचे, 3. कम हो रहे ना बेटा जी नंबर, कहां से कहां तक, यहां से यहां तक. क्लियर हुआ, समझ में आया. तो दिस काइंड ऑफ पिरामिड इज अपराइट पिरामिड एंड इट टेक्स अपीयर्स इन ग्रासलैंड इकोसिस्टम. एंड अनदर एग्जांपल ऑफ इट इज पॉन्ड इकोसिस्टम. क्या था, पॉन्ड इकोसिस्टम, और सेम वे यू कैन सी इट इन पॉन्ड इकोसिस्टम. बट यू नो देयर इज एक्सेप्शन इन पिरामिड ऑफ नंबर दैट इट कैन बी डाउनवर्ड और डाउनराइट आल्सो. इट कैन बी डाउनराइट और डाउनवर्ड. एग्जांपल लिखना, ठीक है लिखना पैरासिटिक फूड चेन. शैल आई शो यू द मूवी ऑफ व्हाट हाउ डू पैरासिटिक फूड चेन कम्स अप राइट, लेट्स वॉच कम. पैरासिटिक फूड चेन मैंने आपको बोला इसका एनर्जी नंबर ऑफ कैसा, इकोलॉजिकल एनर्जी या फिर नंबर पिरामिड कैसा होता है, लिखना पैरासिटिक फूड चेन का डाउनराइट होता है. लिखवाया वहां पर एग्जांपल समझना, पीएफसी लिख दू, दिखवाया था ना तीन तीन टाइप्स ऑफ फूड चेन, पैरासिटिक ग्रेजिंग एंड बीएफसी डीकंपोजर्स. ठीक है बेटा, ट्री एक फॉरेस्ट में ट्री इज अ मेजर सोर्स ऑफ प्रोडक्शन, जिसका प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है, मोर अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन, मोर अमाउंट ऑफ फूड, मोर अमाउंट ऑफ एनर्जी, एवरीथिंग. बट उसका नंबर क्या है, कम. एक एज एन इंडिविजुअल देखो तो ट्री के लिए है ना, उसी ट्री के नीचे वेरियस छोटे छोटे फ्लावर्स लाइक फर्न्स या फिर टेरिडोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स, मशरूम्स, ये ग्रो होते हैं. आप लोगों को, आप लोग बोलोगे यस मैम ग्रो तो होते हैं. उसी फर्न्स के नीचे छोटे छोटे अमाउंट ऑफ ग्रासेस ग्रो होते हैं. फर्न्स का प्रोडक्शन ट्री से कम है ना, बट वॉट अबाउट देयर नंबर, हुज नंबर इज लेस, ट्री इज वन. अगर ट्री का नंबर वन है तो ग्रासेस, अगर फर्न्स का नंबर थ्री हो लिख लो, और फिर यही ग्रासेस का नंबर 5 लिख लो, पैराफाइट्स का नंबर 7 लिख लो, और हाइपर पैरासाइट का नंबर 9 लिख लो. मैं समझाती हूँ बेटा कैसे, समझना. ट्री लेस इन नंबर क्योंकि हम लोग पिरामिड ऑफ नंबर की बात कर रहे हैं, नंबर कम है तो लेकिन उसका काम तो ज्यादा है ना. तो पैरासिटिक फूड चेन में ये कैसा हो जाएगा, जो उसका प्रोड्यूसर है मेजर प्रोड्यूसर वो कम है, लेकिन जो पैरासाइट है यानी जो डिपेंडेंट है इन ग्रासेस पे, इन फर्न्स पे, और वहीं पे वो जो हाइपर पैरासाइट है. व्हाट इज दिस हाइपर पैरासाइट, अ पैरासाइट प्रेजेंट आल्सो ऑन अ पैरासाइट. पैरासाइट का भी पैरासाइट होता है बेटा, जो एक पैरासाइट को ही होस्ट बना करके उस पे रह ले, उसी को हम लोग हाइपर पैरासाइट कहते हैं. ठीक है, पैरासाइट्स में मैंने आपको कुछ प्लांट्स लाइक ऑर्चिड्स वगैरह पढ़ाए थे शुरू में, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन में, एपीफाइटिक, एपीफाइट्स, पैरासाइट्स, ये सारी चीजें पढ़ाए थे. एपीफाइट्स क्या होते हैं, जो सिर्फ स्पेस के लिए पैरासिटिक होते हैं. अदर ऑर्गेनिज्म जो होस्ट या न्यूट्रिशन के लिए होते हैं, पढ़ाया था ना बेटा इसी दिन के लिए पढ़ाया था. ठीक है, पर इनके नंबर कैसे हैं, मोर इन नंबर ना, तो हम लोग क्या नंबर ऑफ नंबर का पिरामिड पढ़ रहे हैं ना. सो दिस टाइप ऑफ पिरामिड अपीयर्स टू बी डाउनवर्ड. लिख लो इसको डाउनवर्ड, डाउनराइट या फिर डाउनवर्ड पिरामिड में,
अपराइट तो देख लिया, डाउनराइट भी देख रहे हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे पिरामिड ऑफ नंबर कैन बी अपराइट डाउनराइट बोथ, व्हाट विल यू क्लिक? यू विल गो फॉर बोथ। समझ में आया बेटा? लिखो ट्री, फिर उसके बाद फर्न्स, फिर उसके बाद ग्रासेस, फिर उसके बाद पेरासाइट। पेरासाइट का नंबर कम है, नंबर ज्यादा है, प्रोडक्शन कम है, लेकिन फिर भी वो टॉप पे है। क्यों? क्योंकि हम नंबर के हिसाब से ऑर्गेनिज्म को मेजर कर रहे हैं, इसीलिए ये अगर नंबर की बात करें तो इसका रोल कम होने के बाद भी ये टॉप पर है। ट्री का रोल ज्यादा होने के बाद भी ये बॉटम में है। व्हाई? बिकॉज़ इट इज लेस इन नंबर, मोर इन इफेक्टिव। यही अगर हम इकोलॉजिकल पिरामिड या फिर पिरामिड ऑफ बायोमास और एनर्जी देखेंगे, तब आपको किस्सा और पन्ना सब क्लियर हो जाएगा। पिक्चर नजर आई कि व्हाई डू पैरासिटिक फूड चेन इज इन्वर्टेड, या फिर इसको इन्वर्टेड भी कहते हैं बेटा, इन्वर्टेड पिरामिड। ये मत, अब बेटा जी अगर इन्वर्टेड पूछे तो भूल मत जाना, ठीक है? इन्वर्टेड अपराइट या फिर इन्वर्टेड डाउनराइट या फिर डाउनवर्ड, सच टाइप ऑफ पिरामिड्स ऐसे होते हैं। एंड इसका वेरी गुड एग्जांपल है पैरासिटिक फूड चेन। मैंने आपको तीन टाइप ऑफ फूड चेन पढ़ाए थे, पैरासिटिक फूड चेन, ग्रेजिंग फूड चेन एंड डीकंपोजिशन फूड चेन। तो ग्रेजिंग या फिर ग्रासलैंड फूड चेन का हम लोग वेरी गुड एग्जांपल इसी में देख चुके हैं। ग्रासलैंड पूरा इकोसिस्टम दिखा दिया मैंने आपको अपराइट का। ग्रासेस नंबर कैसा है? सबसे ज्यादा है। उसके बाद सेम चीज अगर हम लोग दूसरे ऑर्गेनिज्म यानी हॉग या फिर हम लोग स्नेक्स की बात करें, माउस की बात करें, फिर हम लोग इसमें अगर दूसरे ऑर्गेनिज्म्स की बात करें तो फिर आप स्नेक्स ले लो, फिर आप हॉक ले लो, है ना? इनके नंबर्स कम है ना, ये मोर इन नंबर, सबसे अपराइट हो सकते हैं ये, लेकिन ये क्यों है? क्योंकि पैरासाइट का नंबर ज्यादा है। समझ में आया बेटा? क्लियर है? प्रोडक्शन ट्री का बहुत ज्यादा है फिर भी, लेकिन वो दूसरे को कवर करता है ना। दिस टाइप ऑफ थिंग्स बिकम व्हाट? Downright. Clear? Got it? Why parasitic is? Because on based on their number. We have classified based on their number. This is what? This is number ke hisab se wo zyada hai. But sabse kam kaun hai? Hawk. Clear? Got it? Samajh mein aaya? Dekhna beta. जनरली क्यों इसको आप लोग बोलोगे मैम ये भी नंबर में ज्यादा है तो इसको भी हम लोग उल्टा करके लिख सकते हैं, ये भी नंबर में ज्यादा है तो इसको भी उल्टा करके लिख सकते हैं? नहीं बेटा जी, जनरली हर स्टेज में क्या होता है कि प्रोड्यूसर्स का नंबर ज्यादा होता है। यहाँ पे आप देख रहे हो प्रोड्यूसर इज व्हाट मोर इन नंबर, प्रोड्यूसर्स आर व्हाट मोर इन नंबर एंड कंज्यूमर्स आर व्हाट लेस इन नंबर। बट when consumers are more in number, question में आपको ऐसे भी आएंगे, what kind of pyramid can be formed when consumers are more in number and producers are less than number? You should no doubt give benefit of doubt and click inverted. समझ में आया क्या? Produce यहाँ पे क्या है? Consumers are more in number ना? Consumers are more in number. That is why it is called as upright. Generally क्या होता है? प्रोड्यूसर्स का नंबर ज्यादा होता है, इसीलिए वो कैसे होते हैं? वो एट द बॉटम होते हैं। बट यहाँ पे क्या हो रहा है? कंज्यूमर्स का नंबर ज्यादा है, इसीलिए वो इन्वर्टेड है। क्योंकि हम लोग शुरू कैसे करते हैं अपना पिरामिड? हम लोग पहले प्रोड्यूसर्स लिखते हैं, फिर प्राइमरी कंज्यूमर्स, सेकेंडरी कंज्यूमर्स, टर्शियरी कंज्यूमर्स लिखते हैं ना बेटा? आप लोग कहोगे यस मैम लिखते हैं। समझ में आया? इसका मतलब ये नहीं है कि पैरासाइट्स आर आवर टर्शियरी कंज्यूमर्स। बेटा जी मैंने आपको एक ट्री का इकोसिस्टम देकर के ये समझाया कि यहाँ पे ऐसा हो सकता है। समझ में आया? नेवर एवर टेक पैरासाइट्स आर टर्शियरी कंज्यूमर्स। क्लियर? गॉट इट? एनी डाउट? समझ में आया? क्योंकि मैंने आपको ये बताया है कि पैरासाइट किसी भी ट्रॉफिकल लेवल पे नहीं आते। व्हाई दे डोंट कम? बिकॉज दे आर यूजुअली डिपेंडेंट ऑन व्हाट? दे आर डिपेंडेंट ऑन होस्ट। बेटा जी फर्स्ट लेक्चर जाके देखिए, दे पैरासाइट नेवर एवर कम इन एनी ट्रॉफिक लेवल। ये ट्रॉफिक लेवल पे आते नहीं है। मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है कि यहाँ पे पैरासाइट, यहाँ पे हाइपर पैरासाइट होंगे। व्हाई? बिकॉज दिस पैरासाइट्स आर व्हाट? बेसिकली डिपेंडेंट ऑन ग्रास। तो हमारा जो ट्रॉफिक लेवल है वो यहीं तक खत्म हो जाता है, ग्रासेस तक। ये पैरासाइट कहीं यहाँ पे हैंगिंग होंगे, समवेयर इस प्लांट पे होंगे, समवेयर मेन ट्री पे होंगे, तो इनका पूरा। लेकिन हम ड्रॉ करने के लिए, समझने के लिए वैसे समझते हैं, ठीक है? समझ में आया? क्लियर? पैरासाइट्स आर नेवर टर्शियरी कंज्यूमर्स। समझ में आया? सबसे बॉटम टॉप मोस्ट कंज्यूमर प्रोडक्शन यहाँ पे क्या है? ट्री, फिर फर्न्स, फिर विद रिस्पेक्ट
की ब्रथ हो रही है, फिर आप बोलोगे ग्रासेस प्रोड्यूसर्स, बेटा जी दैट इज आल्सो विद रिस्पेक्ट, पैरासाइट्स आर नॉट कंज्यूमर्स। डाउट आते हैं बच्चों को, जनरली टेक्स्ट बुक में देख के आपको ऐसा डाउट आएगा, मैम पैरासाइट ऐसे टॉप पे दिया हुआ है, मैम पैरासाइट ऐसे दिया हुआ, क्या ये कंज्यूमर्स है? नहीं बेटा जी, वो कंज्यूमर्स नहीं होते हैं, दे डोंट बिलोंग टू एनी ट्रॉफिक लेवल। पता है आपको, पैरासाइट ट्रीज पे भी प्रेजेंट हो सकते हैं, फर्न्स पे भी प्रेजेंट हो सकते हैं, ग्रासेस पे भी प्रेजेंट हो सकते हैं, कहीं भी उनको न्यूट्रिशन मिलेगा, तो उनका तो कोई ट्रॉफिक लेवल फिक्स ही नहीं है कि वो यहाँ वहां पाए जाएंगे। सो दैट इज द रीजन वी ड्रॉ सच काइंड ऑफ पैरासिटिक फूड चेन का पिरामिड, एंड दैट इज अप्लाइड। क्यों? क्योंकि प्रोड्यूसर सबसे ज्यादा प्रोडक्शन दिखाने के बाद भी ट्री लेस इन नंबर है, सबसे ज्यादा प्रोडक्शन दिखाने के बाद ग्रासेस आर मोर इन नंबर, पर वो किस केस में? वो हॉग, स्नेक्स, माउस वाले केस में, कंज्यूमर्स इसमें ये है, दिस ऑल आर प्रोड्यूसर्स, पर उसमें भी सबसे ज्यादा प्रोड्यूसर प्रोडक्शन कौन है? ट्री का। समझ में आया बेटा? डिफरेंस समझना फिर दिमाग लगाना, अच्छा सा कॉन्सेप्ट था, ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट है, क्वेश्चंस जनरली पूछे जाते हैं इन्वर्टेड अपराइट डाउनराइट में, फिर आपको पूछ देगा कि पैरासाइट बिलोंग्स टू विच ट्रॉफिक लेवल, बोलना कोई नहीं, हमारी मैम ने हमें बताया है और वो सही बताया है, ठीक है। दैट्स ऑल फॉर टुडे एंड थैंक यू वेरी मच एंड हैव अ गुड डे एंड गुड इवनिंग एंड डू वॉच द वीडियो, एनी डाउट प्लीज डू कॉन्टैक्ट। नेक्स्ट क्लास वी विल बी कंटिन्यू विद द two different types of pyramids, that is energy or for ecological pyramid of the number we have completed, we will see biomass and then we will move on towards the energy in an ecological pyramid of energy. That's all for today. Thank you very much, good luck and have a good evening. Thank you.